हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों अभी बादल कुछ पानी छूटा है, 10 मिनट 5 मिनट और बहुत ज़ोर से फिर से हवा। तो अभी हम फिलहाल अपना गांव और घर के पास हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हवा कितना तेज़ चल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि कोई रिक्शा को ऑटो आना जाना पूरा बंद है और रोड पूरा साइलेंट है। ताकि यहाँ हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं चंदन, कैसे हो दोस्तों? आज आपको जो दिखा रहे हैं, हमारा झारखंड में भी काफ़ी हवा तूफान और बादल का मौसम बहुत ख़राब है 3-4 दिन से। वो आप देख सकते हैं, आपको नज़ारा। तो दोस्तों हवा बहुत तेज चल रहा है। अभी कुछ रुका हुआ है आधा घंटे और बारिश का रुकने का चांस नहीं है। दोस्तों 30 तारीख तक लगभग जिस तरह मौसम है 30 तारीख तक रहेगा। मई 30 तारीख तक दोस्तों। और हवा के मौसम बहुत ख़राब चल रहा है दोस्तों। वीडियो बने रहे आखिरी तक। मेरा गांव का पूरा सीन आपको दिखा दिया हूँ। तो हाँ दोस्तों, मेरा गांव का कुछ ऐसे सीन आप लोगों को दिखा रहे हैं।